أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم viewers thanks for watching my youtube channel Nadeem Shaukat TV if you are new on my channel please subscribe it and press bell icon for new updates and don't forget to comment like and share my videos jazakallah viewers today I will discuss how to collect data for research. Inshallah, after this video, you will comprehend what is data, what are the major types of data, what are the major methods or resources of data collections, primary data and its advantages and disadvantages, secondary data and its advantages and disadvantages. Data. The recorded observations or measurement is known as data. In qualitative research, data will be in descriptive form, while in quantitative research, it will be in numeric form. Data is organized in tables, charts, and graphs, so it can be easily analyzed. Recorded observation or measurement ko data kehte hain. Qualitative research mein ye descriptive form mein hota hai. और क्वांटिटेटिव रिसर्च में ये न्यूमेरिक फॉर्म में होता है डाटा को हम टेबल्स चार्ट्स और ग्राफ में ऑर्गेनाइज करते हैं एनालिसिस पर्पस के लिए टाइप्स ऑफ डाटा बेसिकली देयर आर टू टाइप्स ऑफ डाटा वन इज प्राइमरी डाटा एंड सेकंड इज सेकेंडरी डाटा प्राइमरी डाटा डाटा दैट हैव बीन ओरिजिनली कलेक्टेड रॉ डाटा and not undergo any sort of statistical treatment called primary data. Assume we want to know the disabled person in Faisalabad, then we collect the data from Faisalabad populations and then publishize it. It is known as primary data. To first hand information hoti hai, usko kehte hain primary data. Secondary data. Data that have undergone any sort of statistical treatment at least once, that is data that have been collected, classified, tabulated or presented in some form of a certain purpose called secondary data. Suppose we are preparing a report on Faisalabad merit population and we take reference of the census published by a government is an example of secondary data. सेकेंड हैंड इंफॉर्मेशन को सेकेंडरी इंफॉर्मेशन कहते हैं या सेकेंडरी डाटा कहते हैं जो कि हम लेते हैं प्राइमरी डाटा जो कि किसी ना किसी सेंस में जब पब्लिश हो जाता है किसी स्टैटिस्टिकल टेक्निक से गुजर जाता है कि लेट्स सपोज अगर एक डाटा है सेंसस का ही ले लें पहले ओरिजिनली कनेक्टेड किया पीपल से पॉपुलेशन से तो वो जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन थी उसको प्राइमरी डाटा कह दिया और जब अभी एक सेंसस गवर्नमेंट ने पब्लिश कर दिया तो वो जो डाटा होगा हम उसको से लेते हैं या जर्नल से लेते हैं या बुक से लेते हैं वो हमारे पास सेकेंडरी डाटा होगा मेथड और रिसोर्सेस ऑफ डाटा कलेक्शन देयर आर डिफरेंट मेथड यूज फॉर द कलेक्शन ऑफ प्राइमरी डाटा एंड सेकेंडरी डाटा कलेक्शन ऑफ प्राइमरी डाटा प्राइमरी डाटा को हम कैसे कैसे कलेक्ट कर सकते हैं First one is observations. Observation is very important in research through which we can collect primary data. It is also an important part of experimental research. Second is personal interviews. हम लोगों के साथ interviews जब करते हैं तो हम in-depth information लेते हैं वो भी हमारा क्या होता है primary data. Collection through questionnaire. क्वेश्चनायर के जरिए जो हम डाटा गैदर करते हैं वो भी होता है प्राइमरी डाटा कंप्यूटर इंटरव्यूज और इंटरव्यूज के लिए जो हम ऑनलाइन इंटरव्यूज करते हैं वो भी हमारे पास वन सॉर्ट ऑफ प्राइमरी डाटा होता है क्योंकि ये जितनी भी मैंने चार चीज़ें मेंशन की हैं ये किसी भी अभी स्टेटिस्टिकल ट्रीटमेंट से नहीं गुजरा ये फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है जो कि हम रिस्पॉन्डेंट से ले रहे हैं तो ये कहते हैं प्राइमरी डाटा एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ प्राइमरी डाटा एडवांटेजेस एप्लीकेबल एंड यूजेबल चूंकि हमने ये डायरेक्ट पॉपुलेशन से रिस्पॉन्डेंट से लिया होता है तो ये इजीली एप्लीकेबल है और यूजेबल है
इन कॉन्टेस्ट इसका डिसएडवांटेज यह एक्सपेंसिव होता है, क्योंकि हमने इसको बहुत एक टाइम कंज्यूमिंग होता है और एक्सपेंसिव होता है। इसके कॉन्टेस्ट है एडवांटेज एक्यूरेट एंड रिलायबल, चूंकि हम ये डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन है, डायरेक्ट हमारे इंटरव्यूज के जरिए जो हमने डाटा कलेक्ट किया है, ये इसीलिए एक्यूरेट भी होगा एंड रिलायबल भी होगा और अप टू डेट होगा, मतलब फ्रेश होगा, फ्रेश नॉलेज होगा, फ्रेश मटेरियल होगा जो कि हम एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं रिस्पॉन्डेंट से। और डाटा में डिसएडवांटेजेस में होगा, डाटा में बी नॉट अवेलेबल इमिजिएटली, तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो प्राइमरी डाटा है वो हमें इजीली अवेलेबल हो या जिस टाइम हम चाहें उस टाइम ही अवेलेबल हो, क्योंकि ये डिपेंड करता है रिस्पॉन्डेंट्स के अवेलेबिलिटी के ऊपर। कलेक्शंस ऑफ सेकेंडरी डाटा, कलेक्शंस ऑफ सेकेंडरी डाटा में भी क्लासिफाइड इनटू इंटरनल सेकेंडरी डाटा एंड एक्सटर्नल सेकेंडरी डाटा। इंटरनल सेकेंडरी डाटा डाटा जनरेटेड विद इन द ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ, सच एज सेल पर्सन रिपोर्ट्स, सेल्स इनवाइसेस, अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। इंटरनल सेकेंडरी डाटा, जैसे कि नाम से ही जाहिर है कि ये किसी भी सेटअप का इंटरनल जो होता है डाटा वो होता है। लेट्स सपोज मैं किसी हॉस्पिटल में जॉब कर रहा हूँ एज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, तो मुझे डेटा ज़रूरत है उधर के पेशेंट्स की, या मैं चाहता हूँ कि मैं एक डेटा कलेक्ट करूँ कि हमारा जो हॉस्पिटल स्टाफ है उसमें कितने एम्प्लॉयज़ हैं, कितने सैनिटरी वर्कर्स हैं, कितने डॉक्टर्स हैं, कितना पैरामेडिकल स्टाफ्स है, उनके क्या क्या जॉब डिस्क्रिप्शंस हैं, तो वो क्या है, हमारा इंटरनल सेकेंडरी डाटा है जो कि मैं एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट से लूंगा, वो हमारा क्या है, इंटरनल सेकेंडरी डाटा है। एक्सटर्नल सेकेंडरी डाटा, जैसा कि नाम से जाहिर है कि ये हम आउटसोर्स करेंगे कि किसी दूसरी जगह से लेंगे। लेट्स सपोज अभी मैंने कुछ पढ़ना है तो मुझे कोई नॉलेज चाहिए, तो मैं किसी बुक को कंसल्ट करूंगा, तो वो क्या है, मेरा सेकेंडरी डाटा है एक्सटर्नल। आर्टिकल्स हैं, जब हम रिसर्च करते हैं तो हम मुख्तलिफ किस्म के आर्टिकल्स पढ़ते हैं उसके बैकग्राउंड रिसर्च के लिए या लिटरेचर रिव्यू के लिए, जर्नल्स पढ़ते हैं, तो वो भी क्या है, हमारा सेकेंडरी डाटा है। न्यूज़पेपर आल्सो, वेबसाइट कंसल्ट करते हैं मुख्तलिफ चीज़ों की रिसर्चेस के लिए, तो वो भी हमारा सेकेंडरी डाटा है। गवर्नमेंट पब्लिकेशंस लाइक सेंसस पब्लिकेशंस कर देती हैं, कोई और चीज़ पब्लिकेशन कर देती है, वो भी हमारा एक्सटर्नल सेकेंडरी डाटा होगा। एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ सेकेंडरी डाटा। एडवांटेजेस, इजीली अवेलेबल है। इजीली अवेलेबल मीन कि मतलब अगर मुझे कोई चीज़ चाहिए, लेट्स सपोज मैं कुछ चीज़ ढूंढना चाह रहा हूँ कि मतलब मुझे डाटा के मतलब इंफॉर्मेशन चाहिए, या मुझे सैम्पलिंग के मतलब इंफॉर्मेशन चाहिए, या मुझे किसी भी चीज़ के, तो या तो मेरे पास बुक होगी मैं उससे कंसल्ट कर लूँगा, इंटरनेट से फाइंड आउट कर लूँगा, तो ये क्या है, इजीली अवेलेबल होता है सेकेंडरी डाटा। इन एक्सपेंसिव, ये एज कम्पेयर टू प्राइमरी डाटा ये लेस एक्सपेंसिव होता है, मतलब इसका एक्सपेंसेस इतने ज़्यादा नहीं होते जितने के प्राइमरी डाटा के होते हैं। लेस टाइम कंज्यूमिंग, लेस टाइम कंज्यूमिंग होता है क्योंकि प्राइमरी डाटा में तो आपको बाहर जाना पड़ता है, लोगों से इंटरेक्ट करना पड़ता है और उनसे डाटा कलेक्ट करना पड़ता है, और इसमें ऐसा कोई बात नहीं होती, इस वजह से ये लेस टाइम कंज्यूमिंग है। डिसएडवांटेजेस क्या है, इट मे बी आउटडेटेड, हो सकता है कि ये पुराना हो चुका हो। लेट्स सपोज अगर मैं कोई सेंसस देखना चाह रहा हूँ तो सेंसस 2019 में या 18 में हुआ है पाकिस्तानी, तो अभी 2020 जा रहा है, तो इट्स मे बी कि इसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशंस आ चुकी होंगी, बहुत सारे लोग डिसीज्ड हो चुके होंगे, बहुत ज़्यादा लोग न्यू बॉर्न हो चुके होंगे, तो क्या है, ये आउटडेटेड हो जाता है सेकेंडरी डाटा। इसी तरह बुक्स आती हैं, बुक्स भी वक्त के साथ साथ उनके एडिशन चेंज होते रहते हैं, तो क्या है, वो पुराना वाला आउटडेटेड हो जाता है। डेटा कलेक्शन मेथड एंड एक्यूरेसी अननोन, अनरिलायबल, ये रिलायबल नहीं इतना होता। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो, जजाकल्ला। यू आर वॉचिंग नदीम शोकर टीवी। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज कमेंट एंड शेयर इट, and if you are new on my channel please subscribe it and press the bell icon button for more interesting videos. Jazakallah.